बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप सभी का फ़ातिमा रेसिपी में वेलकम है। आज मैं आप लोगों के साथ चिकन फ्राई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ख़ाने में बहुत ही लाजवाब होता है। तो प्लीज़ आप लोग भी इसे ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चिकन फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो के करीब चिकन है, जिसको मैंने अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। 2 बड़े चम्मच दही, 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर, आप इसकी जगह बेसन भी ले सकते हैं, 15 से 20 बादाम, 15 से 20 काजू, 1.5 चम्मच अदरक का पेस्ट, 20 से 25 काली मिर्च, 1.5 चम्मच साबुत जीरा, 1.5 चम्मच लहसुन का पेस्ट, 3 लौंग, 3 छोटी इलायची, 1.5 चम्मच नमक। इसे आप स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने फूड कलर लिया हुआ है और ये मैंने आधा नींबू लिया है और 10 से 12 हरी मिर्च हैं। और इसे भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपको तीखा पसंद हो। और इन सभी मसालों को हम पहले ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के लिए मैंने ग्राइंडर में सबसे पहले जीरा डाल दिया। उसके बाद इसमें काली मिर्च के दाने, काजू, बादाम, लौंग डाल देंगे, हरी इलायची, हरी मिर्च। उसके बाद हम इसमें ही अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे और लहसुन का भी पेस्ट डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर 2 चम्मच के करीब अच्छा सा ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसे बहुत गीला नहीं करना है, एक स्मूथ बैटर तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें बिल्कुल इस तरीके का मसाला तैयार करना है। और अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने बोल में मसाला निकाल लिया है। और अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे और नींबू का रस डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे। ये आपकी चॉइस है, आप चाहे तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। नमक, उसके बाद हम इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा सभी मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन डालने के बाद हम इसको हाथों से बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि मसाला चिकन पे अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से बिल्कुल। चिकन अच्छे से मसाले में मिक्स हो गया है और अब हम इसको कवर करके ओवरनाइट के लिए फ्रीज में रख देंगे, जिससे कि अच्छे से मैरिनेट हो जाए। अगर आपको जल्दी बनाना है तो आप इसे 1 घंटे भी मैरिनेट करने के लिए रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरी रात इसको मैरिनेट करने के लिए फ्रीज में रख दिया था। ये बहुत ही अच्छा सा मैरिनेट हो गया है, ये देखिए। और अब हम इसको हाथों से एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा ये मैरिनेट हुआ है। फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन लिया था, जिसमें तेल को मैंने अच्छे से गरम कर लिया है। और अब हम इसमें एक एक पीस डाल देंगे फ्राई करने के लिए।
थोड़ा सा मसाला भी लगा देंगे ऊपर से। आप इसे चाहें तो बिल्कुल डीप फ्राई भी कर सकते हैं। एक बार में आप 4 से 5 पीस ही डालें जिससे पकने में आसानी हो। अब हम इसे एक साइड से अच्छा सा ब्राउन करेंगे, उसके बाद इसे हम पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, चिकन फ्राई एक साइड से अच्छा सा पक गया है और अब हम इसको धीरे से पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हमें इस तरह से ब्राउन अच्छा सा कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा चिकन फ्राई दूसरी साइड से भी अच्छा सा पक गया है और साथ ही साथ गल भी गया है। ओवरनाइट रखने की वजह से ये बहुत ही अच्छा सा गल जाता है। और अब हम इसको निकाल लेंगे एक टिश्यू पेपर पे, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा चिकन फ्राई बनकर तैयार है, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बना है। मेरे मुंह में तो अभी से ही पानी आने लगा है। तो प्लीज़ आप लोग भी इसे बनाएं और कमेंट में बताएं कि ये कैसा बना। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं और दुआ में ज़रूर याद रखें। इंशाल्लाह फिर आऊँगी एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अस्सलामु अलैकुम।